दोस्तों आजकल आपने ये चीज़ महसूस की होगी कि आपके साथ या आपके प्यारों के साथ कुछ दिनों से अजीबोगरीब कुछ ज़रूर हो रहा है। ये अजीबोगरीब क्या है? इसमें आपके नाक से खून का बहना, सांस का रुकना, जिल्द का खुश्क होना और करंट वगैरह का महसूस होना है, जिसकी अभी तक माहिरीन के मुताबिक सबसे बड़ी वजह यह है कि मुख्तलिफ शहरों में तेज़ हवाओं की वजह से हवा में नमी का तनासब इंतहाई कम हो गया है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ मसाइल पैदा हो रहे हैं। इससे बचने का बेहतरीन तरीका यह है कि पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, वैज़लीन और मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें और मास्क पहनें। गैर ज़रूरी तौर पर घर से बाहर ना निकलें, और अगर बाहर घर से निकलें तो ग्लासेस वगैरह का इस्तेमाल करें। ख़ास तौर पर आजकल जनूबी पंजाब में चलने वाली हवा में नमी की शरह कम होने से स्टैटिक चार्ज पैदा हो रहा है, यानी करंट पैदा हो रहा है, जिससे होंठ, इंसानी मुंह, ज़ुबान पर ज़ख़म का होना और नक्सीर फूट सकती है। इससे बचने का बेहतरीन तरीका यही है कि शहरी बार बार पानी पिएं, होंठों और ज़बान पर जैतून का तेल और नींबू लगाएं ताकि इससे बचा जा सके, और जितना मुमकिन हो सके घर से गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना निकलें और घर पर ही रहें, और क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने वाली ग़िज़ा खाएं और ऐसी ग़िज़ाओं का कसरत से इस्तेमाल करें जो आपके स्टमक को मजबूत करें, जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करें। बाकी अपने और अपने प्यारों का ख्याल रखें। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।